Hello my dear students, good morning all of you. Today in our English class we are going to start our Unit 4's poem Rain. तो बेटा आज हम एक पोइम पढ़ने जा रहे हैं जो हमारी Unit 4 की पोइम है. इसका नाम है रेन. रेन क्या होती है बेटा? रेन का मतलब होता है बारिश. बारिश समझते हो ना, रेन रेन गो वे, वो वाली बारिश. ठीक है, तो रेन का मतलब होता है बेटा बारिश. तो आज हमारी जो पोइम है वैसे भी वो बहुत ही सुहावनी सी और छोटी सी पोइम है. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी पोइम. द रेन इज़ रेनिंग ऑल अराउंड. पोइम में क्या बताया जा रहा है? जो हमारा राइटर है रॉबर्ट लुइस, वो हमें क्या बता रहा है कि जो रेन है, जो बारिश है, ऑल अराउंड का मतलब क्या होता है? चारों तरफ. जो बारिश है वो चारों तरफ हो रही है. चारों तरफ बारिश की जो बूंदें हैं वो गिर रही है. ऑल अराउंड चारों तरफ. इट फॉल्स ऑन फील्ड. फील्ड क्या होते हैं बेटा? फील्ड होते हैं खेत. फॉल्स में नहीं होता है गिरना. तो ये कहाँ गिर रही हैं? खेतों के ऊपर गिर रही हैं, मतलब खेतों में गिर रही हैं. एंड ट्रीज, और पेड़ों के ऊपर भी गिर रही हैं. इट रेन्स ऑन द अम्ब्रेलाज हेयर. हेयर मतलब मेरे पास देखो, मेरे अम्ब्रेला मतलब मेरे छाते के ऊपर भी रेन हो रही है. मेरी छाते के ऊपर भी बारिश की बूंदें गिर रही है. एंड ऑन द शिप्स एट सी, और समुंदर में ये जहाज़ों के ऊपर गिर रही है. कहाँ गिर रही है? समुंदर में जहाज़ों के ऊपर गिर रही हैं. तो ये था बेटा हमारा इंटरेस्टिंग सा और छोटा सा पोइम और चैप्टर, वट एवर यू से. ठीक है, तो ये है हमारी छोटी सी पोइम जो हमने रीड किया. आई होप आपको समझ में आई होगी. इसमें सिर्फ इतना ही बताया है कि जो रेन है वो चारों तरफ गिर रही है. ये फील्ड खेतों पर, ट्री पेड़ों पर, और यहाँ पे मेरे अम्ब्रेला के ऊपर, मेरे छाते पर भी गिर रही है. और वहाँ पे ये शिप्स मतलब समुद्रों में ये जहाज़ों के ऊपर गिर रही है. चलिए बेटा नेक्स्ट देखते हैं इसके वर्ड मीनिंग एंड क्वेश्चन आंसर्स. हाँ जी, सो फर्स्ट है हमारे पास वर्ड मीनिंग फील्ड. फील्ड जैसे कि मैंने आपको बताया खेत होता है, तो उसको हम पीस ऑफ लैंड भी कह सकते हैं. ठीक है, ज़मीन का टुकड़ा. ठीक है, फील्ड खेत ही होता है ना, एक ज़मीन का टुकड़ा ही होता है. नेक्स्ट है अम्ब्रेलाज. अम्ब्रेलाज होते हैं छाते. तो छातों की बेटा वर्ड मीनिंग वैसे हम उसको कुछ किसी शॉर्ट वे में कह नहीं सकते. छाता छाता होता है. ठीक है, बट हम उसको कैनोपीज कह सकते हैं. कैनोपी किसको बोलते हैं बेटा? वैसे एक्चुअल में कैनोपी होती है ट्रीज़ की. ट्रीज़ जो छाते के टाइप का बन जाता है चारों तरफ से भरा भरा, उसको कैनोपी बोलते हैं. सो हम वर्ड मीनिंग में अम्ब्रेलाज को एज अ कैनोपीज ले सकते हैं. ठीक है बेटा. नेक्स्ट है शिप्स. शिप्स होते हैं बेटा जहाज. तो जहाज अ लार्ज बोट. बोट होती है छोटी छोटी किश्तियाँ, और उसका बड़ा साइज हो गया शिप. ठीक है, तो इस तरह से हम इसको शॉर्ट में एक्सप्लेन कर सकते हैं. नेक्स्ट है क्वेश्चन फर्स्ट, वेयर डज द रेन फॉल. तो अब जो रेनफॉल होती है वो कहाँ होती है? कहाँ होती है? तो हमने अभी पॉइंट में पढ़ा कि रेनफॉल कहाँ होती है? रेनफॉल्स ऑल अराउंड, चारों तरफ होती है. ऑन फील्ड्स, ऑन ट्रीज, ऑन अम्ब्रेलाज एंड शिप्स. कहाँ कहाँ होती है? चार ही चीज़ें हमें बताइए. खेतों में, पेड़ों पर, छाते पर और जहाज़ों पर होती है. ठीक है. नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड है, व्हाट डू पीपल यूज़ व्हेन इट रेन्स. अब जब बारिश होती है तो लोग क्या यूज़ करते हैं? तो इट्स ऑब्वियस, सभी को ही पता है, ये तो कॉमन सी बात है कि सभी छाता ही यूज़ करेंगे ना. सो पीपल यूज़ अम्ब्रेलाज व्हेन इट रेन्स. वैसे तो बेटा हम बहुत कुछ यूज़ करते हैं, रेन कोट्स यूज़ करते हैं, एट्सेट्रा एट्सेट्रा. आजकल बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ जो लोग हैं वो अम्ब्रेला ही यूज़ करते हैं रेन में बाहर निकलने के लिए, है ना. तो चलिए बेटा ये था हमारा चैप्टर, एंड आई होप आप सभी को पसंद आया होगा. सो थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे.